क्या आप जानते हैं, समुद्र की गहराइयों में कुछ ऐसी मछलियां भी होती हैं जो बिजली पैदा कर सकती है। इलेक्ट्रिक ईल एक ऐसी मछली है जो अपने शिकार को 600 वोल्ट तक का झटका दे सकती है, यानी एक मोबाइल चार्ज करने के लिए काफी। ये न सिर्फ बचाव के लिए बल्कि शिकार को बेहोश करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करती है। प्रकृति का ये इलेक्ट्रिक राज वाकई हैरान करने वाला है। ऐसी और जबरदस्त जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें नेक्स्ट डेटा टीवी को।